अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पुरानी से पुरानी खांसी से भी निजात की। 50 ग्राम मुनक्का और 100 ग्राम मगज बादाम में तकरीबन 100 ग्राम चीनी मिला लें और बारीक पीसकर सफूफ बना लें। सुबह और शाम 1 चम्मच खाएं। चंद दिन में हर किस्म की खांसी मुकम्मल खत्म हो जाएगी। इसके अलावा 20 ग्राम गंदम को पानी में जोश दें। इसमें हस्बे जायका नमक मिलाकर पिएं। चंद दिन में खांसी खत्म हो जाएगी। काली खांसी से निजात के लिए 2 कप दूध में 3 चम्मच रोगने बादाम मिलाकर रात सोने से पहले चंद दिन पिएं। इंशाल्लाह आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।